अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है शाहिद हुसैन और आप देख रहे हैं उदासी टीवी 786 यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए अच्छी वीडियो बना रहा हूँ, बेहतरीन वीडियो बना रहा हूँ माशाल्लाह। क्योंकि आप अगर यूट्यूबर हैं, अपने मोबाइल पे वीडियो बनाते हैं, अपनी अपनी यूट्यूब चैनल पे अपलोड करते हैं, तो उसमें शोर रिकॉर्ड हो जाता है। शोर जो साइड में काश कोई चीज़ की आवाज़ आ रही होती है, शोर होता है, पंखे का आवाज़, हवा की आवाज़। तो उसको हटाने के लिए जो सॉफ्टवेयर यूज़ होते हैं वो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। कैसे यूज़ होते हैं, कौन से सॉफ्टवेयर हैं, वो नाम भी मैं बताने वाला हूँ। डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक भी देने वाला हूँ, वहाँ से आप कॉपी कर लेना, डाउनलोड कर लेना। तो दोस्तों, चलते हैं वीडियो की तरफ। सब दोस्तों से मेरी गुजारिश है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबाएं, क्योंकि सबसे पहले मेरे वीडियो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचते रहें, ऐसी मालूमाती वीडियो पहुंचती रहे। तो चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ। दोस्तों, करना क्या है, पहले आपने ये 3 सॉफ्टवेयर मैंने अलग करके रखे हुए हैं लाइन में। पहले ये जो सॉफ्टवेयर है ऑडियो वीडियो, इसका नाम है, इसको आपने डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से। और दूसरा सॉफ्टवेयर ये है लेक्सिस ऑडियो, जो ये आवाज़ वॉइस साफ करके दिखाता है, क्लियर करके दिखाता है। ठीक है दोस्तों। और तीसरा सॉफ्टवेयर ये काइन मास्टर, ये आपको नज़र आ रहा है काइन मास्टर। ठीक है ना दोस्तों, तीसरा सॉफ्टवेयर यही है। और काइन मास्टर पे हम एडिटिंग करेंगे और उस पर आवाज़ क्लियर करेंगे, और उस पर ये जो पहला सॉफ्टवेयर है, इस पर जो वीडियो हम बनाएंगे उसमें ये हमारे वॉइस अलग करके देगा हमारी वीडियो से। और दूसरा सॉफ्टवेयर लेक्सिस ऑडियो वाला है, जो ये ना वॉइस शोर होता है जो वो ख़त्म करके देगा, क्लियर करके देगा। काइन मास्टर पे वीडियो एडिटिंग करेंगे। तो दोस्तों, चलते हैं। जो वीडियो मैंने पहले रिकॉर्ड करके रखी हुई है, पहले उसकी वॉइस वीडियो से अलग करते हैं। इसको क्लिक करते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों, क्या करना है, आपने साइड में जो ये ऐड का बटन है, इस पर ऐड पे लगाना है, यहाँ वीडियो पे क्लिक करना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ वीडियो पे जैसे क्लिक करेंगे वो वीडियो आ जाएंगे। पहले वाली जो वीडियो पड़ी है मेरी, मैं इसको उठाने वाला हूँ। इसको अभी मैंने पे रिकॉर्ड किया है, आवाज़ शोर वाला वॉइस है इसमें। ठीक है, इसको क्या करना है, आपने इसको यहाँ क्लिक करना है, एग्जैक्ट MP3, यहाँ पे क्लिक करना है अपनी वीडियो को। तो कुछ ऐसा आ जाने वाला है। तो आपने और कुछ नहीं करना है, यहाँ साइड में ये प्ले वाला बटन है ना, इसको दबा देना है एक मरतबा। तो क्या करना है, आपने ये लिखा हुआ है कन्वर्शन टू MP3, तो यहाँ क्लिक करना है। ये अब वीडियो से हमें ऑडियो अलग करके दे रहा है। तो ये हो गया वीडियो से ऑडियो अलग। तो इसका मैं नाम पढ़ लेता हूँ। तो चलते हैं इसका शोर हटाने के लिए वो दूसरे सॉफ्टवेयर पे, इसको अभी ख़त्म करते हैं यहाँ पे। तो लेक्सिस ऑडियो पे हम आ चुके हैं। तो दोस्तों, क्या करना है, इसको ओपन करना है। यहाँ 3 डॉट नज़र आ रहे हैं, इसको 3 डॉट को दबाना है आपने। ऊपर जो इंपोर्ट मिक्स लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है। ये लोड प्ले बैक साउंड, इस पर क्लिक करना है। तो जो हमने अभी रिकॉर्डिंग की है वो ये मौजूद है, ऑडियो वीडियो से अलग जो ऑडियो किया है, इसको उठाना है और यहाँ ओपन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों, ये जैसे क्लिक करेंगे यहाँ नज़र नहीं आने वाला। तो यहाँ ओपन लिखा हुआ है, एक मरतबा ओपन को दबाएं। ये फिर से इसी आवाज़ को उठाना है जो हमने वीडियो से अलग की थी। जैसे इसको उठाएंगे तो ये नज़र आ जाएगा इधर। तो इसको हम प्ले नहीं करते, पहले इसको क्लियर करते हैं। तो क्या करना है, ये 3 डॉट नज़र आ रहा है ना, यहाँ क्लिक करना है आपने। यहाँ क्लिक करते ही, ठीक है ना दोस्तों, यहाँ इफ़ेक्ट पे लगाना है। इफ़ेक्ट पे जाकर ऊपर करना है इसको। ये नॉइस रिडक्शन लिखा हुआ है ना, यहाँ पे क्लिक करना है। और ये वॉल्यूम इसको कम ज़्यादा नहीं करना है, इससे छेड़खानी नहीं करनी है। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ वैसे करना है। यहाँ अप्लाई लिखा हुआ है, अप्लाई पे क्लिक करना है। ठीक है दोस्तों, अप्लाई पे जैसे क्लिक करेंगे आप, तो ये आपकी वीडियो सामने आ जाएगी। तो यहाँ क्या करना है, आपने सेव के बटन पे दबाना है। यहाँ सेव के बटन दबा कर, तो अभी सेव कहाँ करना है ये पूछ रहा है, तो हम यहीं सेव करते हैं इसी फाइल में। तो यहीं सेव कर रहे हैं हम इसको। ये सेव हो गया है हमारा सिस्टम। तो दोस्तों, चलते हैं ठीक है वीडियो की तरफ।
तो हम आपको वो आवाज़ सुनाते हैं, पहले वाली भी दूसरी भी। ठीक है दोस्तों, पहले वाली आवाज़ कौन सी थी वो आपको हम सुनाते हैं, जो हमने अलग की थी उससे। पहले वाली आवाज़ ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाली आप सुने। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपको तो इस वीडियो में शोर नज़र आ रहा होगा, सुन रहे होंगे आप, समझ में आ रहा होगा, क्योंकि मैं खुद से ये चाहता हूँ। तो दोस्तों इस वॉइस को आपने सुना, और जो क्लियर की है हमने, उस वॉइस को ढूंढते हैं वो कहाँ मिलने वाली है। उसको मैंने यहीं कहीं रखा था, हाँ ये ऊपर पड़ी है, इसको अभी इसको सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपको तो इस वीडियो में शोर नज़र आ रहा होगा, सुन रहे होंगे आप, समझ में आ रहा होगा, क्योंकि मैं खुद से ये चाहता हूँ इस वीडियो में शोर रिकॉर्ड हो, जो बैकग्राउंड में आवाज़ आता है, शोर आ रहा है, पंखा चल रहा है मेरे साथ। तो दोस्तों आपने देख लिया कि वॉइस से शोर अलग करते हैं और कौन से सॉफ्टवेयर हैं। ठीक है ना, बिल्कुल आपको समझ आ चुका होगा, और समझ आ गई होगी। तो अभी चलते हैं, ये वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है, टेंशन नहीं लेना है। तो क्या करना है, आपने काइन मास्टर ओपन करना है। पहले मैं डेटा ऑफ कर दूं। अगर इस वीडियो को एडिटिंग करनी है, एडिटिंग जिसका वो अलग किया है वॉइस, काइन मास्टर ओपन करना है आपने। ठीक है दोस्तों, वो वीडियो उठानी है या मीडिया ब्राउज़र में जाकर, ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग की थी हम ये वाली हमने, तो इसको यहाँ पे उठाना है। ये सामने आ चुकी है, वही है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप जैसे में शोर, इसका वॉल्यूम बंद करना है आपने, वॉल्यूम ऑफ कर दिया, और वही जाकर जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग की थी हमने, साफ क्लियर किया था डेटा, तो वो यहाँ पे आपने लगानी है। ठीक है ना दोस्तों, यहाँ लिपसिंग आगे पीछे बिल्कुल नहीं होगी, आप टेंशन मत लें कि लिपसिंग का मसला आ सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। ठीक है ना, वो वीडियो ऑडियो मुझे नहीं मिल रही है, क्योंकि मेरी फाइल में ऑडियो सॉन्ग ज़्यादा पड़े हुए हैं। हाँ ये वाली है मेरे ख्याल से, ये ऊपर वाली है, या उसको मैं ऐड कर देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपको तो इस तो आपने देखा ये, क्योंकि बिल्कुल मैच है, बिल्कुल कोई फ़र्क नहीं। इसका अपना वीडियो का वॉइस ये देखें, ऑफ़ किया हुआ मैंने। तो अब इसको यहाँ पर जाकर आप सेव कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको सब कुछ समझ आ चुका होगा, और मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाएं, लाइक कमेंट और शेयर भी दें, शेयर भी करें इस वीडियो को। और इन सॉफ्टवेयर के लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन दे दूँगा, आप वहाँ से कॉपी कर लेना। ठीक है दोस्तों, मुझे दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।